Class, we will start with first theme of your book, that is myths and legends, and first chapter we will do. Before starting the first chapter, we'll do the first page. It is about, have you heard of the Loch Ness Monster? Like, you maybe have heard about monsters, but especially Loch Ness Monster. Maybe no, maybe yes. So let's read. It is a giant creature that is supposed to live in Lake Ness in Scottish Highlands. Nobody has ever seen it. उसे किसी ने कभी देखा नहीं है, but some people claim that they have. But कुछ लोग बोलते हैं कि उन्होंने देखा है. So there are few pictures of the mythical or legendary creatures. Unscramble the letters and write their name correctly. So first, I have given you the answer on the right, if you see top right. So it's first is centaur, C-E-N-T-A-U-R. Second is griffin, G-R-I-F-F-I-N. In the between, like in the middle, it's phoenix, P-H-O-E-N-I-X, phoenix is a bird. And then is your rock, R-O-C, rock. And last is your yeti, Y-E-T-I, yeti. So, now we will start with the lessons. So, who ate up the sun? Who ate the sun? So, have you think like somebody ate the sun? Like, are you all able to see the full sun or half sun? Maybe full. I to see full sun. So let's see what are the stories about who ate the sun. First of all, before starting, what is a myth? A myth is a story that explains the origin of a cultural practice or natural phenomena. Myth एक ऐसी story होती है जो किसी चीज़ की origin को, like किसी cultural practices को या किसी natural phenomena की story को बताती है, वो कहाँ से story originate हुई. That is basically a myth, right? For example, almost all culture across the world have a creation myth. हर किसी की दुनिया के अंदर हर देश की हर जगह की अपनी अपनी स्टोरीज़ हैं कि किस तरह हमारा अमेरिका फॉर्म हुआ, किस तरह इंडिया फॉर्म हुआ, किस तरह ऐसे हुआ, किस तरह वैसे हुआ, right? और किस तरह वर्ल्ड एग्जिस्टेंस में आया. सो लेट्स रीड अबाउट सम मिथ फ्रॉम डिफरेंट कल्चर्स. अब हम इस लेसन के अंदर पूरे और स्टोरी और बात बारे में बताना चाहते हैं किस तरह मिथ्स बनी, किस तरह ये स्टोरीज बनी, किस चीज़ की ओरिजिन की. I don't know, but let's see who ate the sun. शायद sun के ऊपर कुछ myths होंगी जो बताई गई हैं. Let's read the lesson. So the word myth come from the Greek word mythos. तो myth जो एक word है वो कहाँ से आया है? Greek word है mythos. Mythos means story or speech. Mythos का Greek में मतलब है story या फिर speech. Myths are stories that have come to us from the beginning of human existence. Myths क्या हैं? वो एक stories हैं जो human existence के बारे में हमारे पास आई हैं. The very dawn of history and perhaps from the time humans started to speak. और exactly, जब humans के उस बोलना आया तभी तो हम stories बना पाए. So that time से. These old stories try to give reason for inexplicable phenomena. ये जो stories होती हैं पुरानी, they give us actually inexplicable phenomena that early men witnessed in nature or big cataclysm events in human history. So basically जो extraordinary events हुए जो हम लोगों ने नहीं देखे but early men have witnessed. Like for example, it has been, अभी आप थोड़े से बड़े हो गए तो आपको पढ़ाया जाएगा SST geography के अंदर specially, या आपकी SST science social studies के अंदर, कि there is a huge piece of land, कोई भी country, अमेरिका ऑस्ट्रेलिया बीच में इनके water वगैरह कुछ नहीं था. We all are one, like the earth is all one, and people used to travel from India to America on their steps, like they walk, right? Earlier there were no water, no ocean, something like this, only small lakes for water. So earlier it was said like this, but एकदम से early man's के time पे बहुत ज़ोर की हमारी पूरी earth टूटी, बहुत ज़ोर की कोई बड़ा सा टक्कर खा के बाहर universe के अंदर किसी चीज़ ने टक्कर खाई और earth को तोड़ दिया. एंड अर्थ के अंदर ब्रेक्स आ गए, जिसकी वजह से जो जहाँ जहाँ ब्रेक्स आए वहाँ वाटर ओशंस वगैरह रिवर लेक्स बन गई, और जहाँ जहाँ बहुत बड़े बड़े पीसेस ऑफ लैंड रह गए वहाँ वहाँ ह्यूमन एग्जिस्टेंस आ गई, लाइक अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, दुबई, इंडिया, चाइना, ये सब आपका फॉर्म हो गया. सो ये एक मिथ है. अब इसे माने जाए तो इट्स अ मिथ, और इसे नहीं माने तो इट्स अ फॉल्स इवेंट्स. सो वैसे ही बता रहे कि ह्यूमन जब अर्ली मैन के टाइम पर कुछ ऐसे इवेंट्स हुए थे ह्यूमन हिस्ट्री के अंदर. Every culture in the world has its own myth.
दैट आर पास फ्रॉम जनरेशन टू जनरेशन. ये बात तो होती है, अपने हर किसी कल्चर की अपनी मिथ्स होती हैं जो हम जनरेशन टू जनरेशन पास करते हैं. लाइक फॉर एग्जांपल माय मदर सेज कि हमारे कल्चर में ऐसा ही होता है, लाइक हमारे दादा परदादा ऐसे थे वैसे थे. सो वी विल पास दीज काइंड ऑफ ऐसे वैसे टॉक्स टू आर पेरेंट्स टू आर चिल्ड्रंस, राइट. ऐसे ही वो चिल्ड्रंस टू और चिल्ड्रंस, चिल्ड्रंस टू और चिल्ड्रंस, और आगे आगे बनती बनती वो हमारी एक मिथ बन जाएगी, हमारी फैमिली मिथ बन जाएगी, राइट. सो मिथ्स आर फार ओल्डर देन लेजेंड्स और फोक टेल्स एंड फेबल्स. तो मिथ्स का ये भी माना जाता है कि वो बहुत पुरानी होती हैं, कोई लेजेंड, कोई फोक टेल्स, कोई फेबल्स इनसे भी ज़्यादा पुरानी होती है. द अर्लीस्ट मिथ्स वी नो आर दोज दैट डिस्क्राइब द क्रिएशन ऑफ द यूनिवर्स. सबसे पुरानी मिथ्स जो हमें याद हैं वो है कि किस तरह हमारा यूनिवर्स फॉर्म हुआ, राइट. किस तरह मैन, एनिमल्स, स्पिरिट्स एंड टेल अस द ओरिजिन ऑफ गॉड्स, और किस तरह भगवान का ओरिजिन एंड ऑल हुआ. ये सब पुरानी मिथ्स हैं जो अभी तक हमें नोन हैं. टुडे विद द ग्रोइंग इन्फ्लुएंस ऑफ रेशनल साइंटिफिक व्यूज ऑफ द वर्ल्ड, व्हेन वी यूज द वर्ड मिथ वी ऑफन मीन समथिंग दैट इजंट ट्रू. बट आज बिकॉज ऑफ साइंस, टेक्नोलॉजी एंड ऑल, आज हम अगर कोई वर्ड मिथ यूज़ करते हैं ना, तो हम उसका मतलब क्या बोलते हैं, जो कि बिल्कुल भी सच नहीं है, जो एक सिर्फ कहानी बन के रह गया है. अर्लियर मिथ्स आर ट्रू इवेंट्स, बट अभी हम लोग क्या बोलते हैं साइंटिफिक टर्म्स में, क्योंकि साइंस ने प्रूव करके दिखाया होगा. सो वी सेज इजंट ट्रू, जो चीज़ सच ना हो वो मिथ है. समथिंग मेड अप ऑफ डिसीव अदर, मेड अप टू डिसीव अदर्स, कुछ ऐसी कहानियाँ, मनगढ़ंत कहानियाँ जो दूसरों को पागल बनाने के लिए बनी हुई हैं, आज हम मिथ्स को ये चीज़ बोलते हैं. बट मिथ्स आर परहैप्स नेसेसरी फॉर द ह्यूमन स्पिरिट, एज अ रियलिटी इज टू कॉम्प्लेक्स फॉर द ह्यूमन ब्रेन टू ग्रास्प. बट बोलते हैं कि मिथ्स जो होती हैं वो ह्यूमन स्पिरिट के लिए बहुत नेसेसरी हैं, बिकॉज जो रियलिटी होती है वो इतनी ज़्यादा घूमी हुई होती है, इतनी ज़्यादा मुश्किल होती है लर्न करने के लिए ब्रेन को, कि हमें मिथ्स पे ही जीना पड़ता है. वी नीड एक्सप्लेनेशंस फॉर क्वेश्चन दैट वी कैन नॉट स्टिल आंसर बेस्ड ऑन आर रैशनल नॉलेज. हमें ऐसे ऐसे आंसर्स की एक्सप्लेनेशन चाहिए होती है, ऐसे ऐसे क्वेश्चन की एक्सप्लेनेशन चाहिए होती हैं जिसे हम नॉर्मली सिंपली आंसर नहीं कर सकते हैं, राइट. वट इज़ आवर पर्पस, वेयर डू वी कम फ्रॉम, वट इज़ रियालिटी, आर क्वेश्चन फॉर विच वी स्टिल वॉन्ट आंसर. ऐसे ऐसे क्वेश्चन हैं जिनके हमें आज भी आंसर चाहिए, एंड स्टिल आंसर देम इन द फॉर्म ऑफ स्टोरीज. और फिर भी हम उन्हें कहाँ से आंसर करते हैं, स्टोरीज़ के फॉर्म में. साइंस फिक्शन कुड बी रिगार्डेड एज अ टाइप ऑफ मॉडर्न मिथ. अब जो साइंस की बुक्स होती हैं जिन पे स्टोरीज जो ये बेस्ड हैं, साइंस के अंदर हम पढ़ते हैं कि अर्थ ऐसे फॉर्म हुआ, इसमें ये डाले तो इसमें ये फॉर्म हो जाता है, इस पत्थर से ये चीज़ निकलती है एंड ऑल, अगर हम ऐसा साइंस की आज हम माने, तो हम साइंस को, साइंस की बुक को हम क्या बोलते हैं, मॉडर्न मिथ. इट इज़ ऑल्सो अ बेसिकली मिथ, उस पर भी, क्योंकि हम कोई ट्रू इवेंट नहीं मिला है हमें, वो भी हमारे लिए पता नहीं एग्जिस्ट करती है या नहीं करती, बट वो मॉडर्न मिथ्स बोली जाती है बिकॉज वी लिव इन अ साइंटिफिक वर्ल्ड, राइट. व्हेन वी हियर ओल्ड मिथ्स वी कैन सी व्हाई पीपल कुड हैव मेड अप स्टोरीज दे डिड, राइट. जब हम व्हेन वी हियर ओल्ड, जब हम पुराने पुराने मिथ्स सुनते हैं अपनी दादी पर दादाओं से, वी कैन सी व्हाई पीपल कुड हैव मेड अप स्टोरीज दे डिड. तो हम सोचते हैं कि यार ये लोग इतनी मनगढ़ंत कहानियाँ कैसे बना लेते थे. They needed to explain frightening or awe-inspiring events or happenings in a way that would comfort and ease them. वो इस तरह किसी चीज़ को, डरावनी चीज़ को, inspiring events को इस तरह describe करते थे कि जिससे लगता था कि उनको बहुत खुशी मिल रही है उन चीज़ों को बताने में. The stories told about the solar eclipse are good example of such myths. अब हम पढ़ेंगे stories about what? Solar eclipse, that is सूर्य ग्रहण जिसे आप बोलते हो. तो सोलर एक्लिप्स के बारे में हम पढ़ेंगे, इनके बारे में क्या क्या मिथ्स बोली गई हैं. यू नो, जस्ट गिविंग यू एन एग्जांपल बिफोर स्टार्टिंग दिस, इन 10th क्लास बुक इट देयर इज अ मिथ, एक मिथ है कि जो चाय है, जो हम टी पीते हैं, सो चाइनीज पीपल ने डिस्कवर करी थी चाय. दे सेज कि जब उनकी एक्चुअली उनको नींद बहुत आती थी, तो एक बंदे ने अपनी पलकें काट ली, राइट, आईज की आई लैशेस काट ली और वो पानी में गलती से गिर गई, आई लैशेस काट ली और उसने आइज़ अपनी ओपन रखी तो उसे नींद नहीं आई. सो हैंज इट इज़ प्रूव्ड कि आई लैशेस काट लो तो नींद नहीं आती है, और जो आई लैशेस को उसने पानी में मिलाया तो उनको चाय बन गई. समटाइम्स दे से लाइक दिस, बट इन इंडिया इट इज़ सीन कि जो एक टी थी, एक वो जो पत्ता था, टी लीव्स, वो गलती से गिर गई और उन्होंने जैसे बॉयल करके पीने लगे राजा, तो दे सेज कि इसका बहुत अच्छा टेस्ट आया और उससे नींद भी नहीं आई. सो ऐसी कुछ मिथ्स हैं रिगार्डिंग टी ऑल्सो. तो नाउ देयर इज मिथ्स रिगार्डिंग दी सोलर एक्लिप्स. सो लेट्स रीड हाउ फनी दीज टिप्स आर, मिथ्स आर. द सन्स मूवमेंट
as seen from the earth is regular and dependable, and people tend to take its regular journey through the sky for granted. सन की मूवमेंट जो थी हमें अर्थ से बिल्कुल दिख रही थी, रेगुलर दिख रही थी, और लोग उस पर पीपल टेंड टू टॉक टेक इट्स रेगुलर जर्नी थ्रू द स्काई फॉर ग्रांटेड, और लोग भी आराम से बिल्कुल देख के स्काई से मतलब स्काई की जर्नी ले लेते थे कि देख लेते थे लोग कि किस तरह सन घूम रहा है एंड ऑल. इन फैक्ट पीपल हैव ऑलवेज यूज इट टू रेगुलेट देयर लाइव्स एंड लाइवलीहुड. ये तो आपने पढ़ा होगा, जैसे हमारे जंतर मंतर है दिल्ली के, न्यू दिल्ली के अंदर, उस पर जंतर मंतर में क्या है, आज भी हम उसे देख के सन की मूवमेंट से हम टाइम का पता लगा सकते हैं कि कितना टाइम हो रहा है. सो दिस इज कि जो सन की मूवमेंट से लोगों को पता लगता था कि किस तरह टाइम किस तरह क्या हो रहा है. एंड देन ऑल ऑफ अ सडन दिस इज समथिंग अनयूजुअल हैपनिंग टू द सन. बट एक दिन मतलब एकदम से उन्होंने सडनली देखा कि सन के साथ कुछ अनयूजुअल हो रहा है. That cannot be explained or understood. जिसे हम explain नहीं कर सकते और समझ नहीं सकते. Now we all know that a solar eclipse occurs when the moon comes between the sun and the earth. अब ये चीज़ हम जानते हैं, सूर्य ग्रहण कब लगता है, जब सूरज के और अर्थ के बीच में मून आ जाता है, right? It blocks our view of the sun. जो मून बीच में आ जाता है जिसकी वजह से हम अर्थ से डायरेक्टली सन को नहीं देख पाते हैं, तो that is your solar eclipse. If someone doesn't know what a solar eclipse is, it's natural for them to be frightened to see the sun being eaten up. और अगर किसी ने solar eclipse ना देखा हो, for example, और उस दिन sun ना देखे, तो लोग बोलेंगे कि sun को कौन खा गया, right? उनके लिए तो natural है कि sun को कोई खा गया, bite by bite, right in the middle of a perfectly ordinary day, और उन्हें लगेगा कि एक special दिन में खा गया, और बिल्कुल धीरे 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 करके bite by bite खा गया उसको. And then equally suddenly it comes back. और उसके बाद वो थोड़े दिनों में देखेगा कि फिर से सन वापस आ रहा है, चंक बाय स्मॉल चंक्स थोड़ा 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 निकल के रोज आ रहा है, और एकदम से फिर से वर्ल्ड के अंदर शाइन करना शुरू हो गया. It looks remarkably like someone ate up the sun for a while. तो किसी ने जिस बंदे को पता नहीं होगा कि सोलर इक्लिप्स क्या होता है, उस बच्चे के लिए क्या लगेगा कि जैसे सन को कोई खा गया था और एकदम से धीरे धीरे सन वापस आ रहा है. In fact, the earliest word for eclipse in Chinese, she means to eat. तो एक्लिप्स का जो मतलब होता है चाइनीज़ के अंदर, उसका मतलब शी था, शी मीन्स टू ईट. तो चाइनीज़ चाइना वालों ने सच में उसका नाम ईट रखा हुआ था, टू ईट. एंड मोस्ट मिथ्स अबाउट द सोलर एक्लिप्स आर स्टोरीज ऑफ वेरियस क्रीचर्स एंड डेमन्स डिवाउरिंग द सन इन द स्काई. और इसके अलावा बहुत सारे मिथ्स एंड स्टोरीज हैं डेमन्स डिवाइडिंग द सन इन द स्काई की, बहुत सारे डेमन्स वगैरह ने कुछ कर दिया, मतलब कोई वो जो कहते हैं राक्षस वगैरह सन को खा गए या उन्होंने मार दिया, ये कुछ ऐसी बहुत सारे लिंक्ड स्टोरीज भी हैं. द विकिंग्स सॉ अ पेयर ऑफ स्काई वुल्व्स चेजिंग द सन और द मून. अब बट कोई लोग बोलते हैं कि हम लोगों ने पेयर ऑफ स्काई वुल्व्स, जो वुल्व्स नहीं होती हैं लोमड़ियाँ, स्काई वुल्व्स अलग होती हैं, स्काई वुल्व्स को हमने सन के पीछे भागते हुए और मून के पीछे भागते हुए देखा है. देयर वॉज एन एक्लिप्स व्हेनेवर वन ऑफ द वुल्व्स कॉट अ ब्राइट ऑर्ब. बट जैसे ही और एक्लिप्स किस दिन आता है उनके हिसाब से, विकिंग्स के हिसाब से, कि जिस दिन जो एक वुल्फ होती है, दोनों में से एक वुल्फ जब उस लाइट का मतलब पकड़ने वाली होती है, दैट डे बिकम्स द एक्लिप्स. इन अ स्टोरी फ्रॉम वियतनाम. अब ये तो विकिंग्स बोलते थे, अब वियतनाम के लोग क्या बोलते थे कि एक फ्रॉग या टॉड ने सन या मून को खा लिया, तो दैट इज़ वाई एक्लिप्स आता है. अब कोरियंस क्या सोचते थे कि डॉग्स पीछे भाग रहे थे सन और मून के, और सन को उन्होंने खा लिया और स्काई को भी, मतलब सन को खा लिया, दैट इज़ वाई सोलर एक्लिप्स. ये तीन हमने दिया, विकिंग्स की पढ़ी स्टोरी हमने, वियतनाम की पढ़ी और कोरियंस की पढ़ी. अभी हम औरों की पढ़ते हैं कि एक्लिप्स क्या होता है. इन आवर कंट्री द स्टोरी इज टोल्ड ऑफ डेमन्स राहू. बट हमारी कंट्री में क्या है, इंडिया के अंदर बोला जाता है जो राहू केतु शनि आप लोगों ने सुने होंगे ना, राइट? तो जो राहू थे उन्होंने अपने आप को चेंज करा, डिस्काइज किया, मतलब अपने कपड़े वपड़े चेंज किया, कैसे भगवान की तरह बन गए, हिमसेल्फ एज अ गॉड, इन ऑर्डर टू स्टील अ स्टील टेस्ट ऑफ अमृत. वो अमृत पीने के लिए गए अपने आप को भगवान बना के, हालांकि वो एक डेमन थे, एक पोर्टुगल राक्षस थे, बट वो भगवान का रूप धारण करके अमृत पीने गए. आफ्टर इट वॉज चर्नड आउट ऑफ द ओशन, जब वो ओशन में से निकलना था अमृत, द सन एंड मून सॉ वॉट ही वॉज अप टू. बट सन और मून बिकॉज ऊपर हैं तो वो सब कुछ देखते हैं दुनिया में क्या हो रहा है, तो उन्होंने उनको देख लिया एंड रिपोर्टेड हिम टू लॉर्ड विष्णु. और उन्होंने सन और मून ने जाके ये बात लॉर्ड विष्णु को बताई कि इस तरह राहू जो है डिस्काइज होके पानी वो अमृत पीने जा रहे हैं. विष्णु स्लाइज्ड ऑफ राहूज हेड बिफोर द अमृत कुड स्लाइड डाउन हिज थ्रोट. और जैसे ही जो राहू पी लेते हैं उस अमृत को, वैसे ही विष्णु जी आ जाते हैं और उनका गर्दन काट देते हैं,
उनके हेड को अलग कर देते हैं उनकी बॉडी से, सो दैट कि उनके मुंह में चला गया, वो थ्रोट तक चला गया, उनके वो जो है नेक तक चला गया उनका, वो जो अमृत उन्होंने पिया, सो नेक से आगे उनकी बॉडी में ना जाए, तो उन्होंने उनकी बॉडी अलग कर दी उनकी थ्रोट से, राइट. एज अ रिजल्ट द हेड टर्न्ड इमॉर्टल, बट जो हेड था वो इमॉर्टल हो गया, दैट मीन्स वो हमेशा के लिए जिंदा रह गया, बट द बॉडी डाइड, और बॉडी डेड हो गई बिकॉज अमृत कहाँ तक पिया था, उनके हेड तक गया था, दैट मीन्स उनके ऊपर फेस तक, तो फेस तक तो वो जिंदा रह गए और बॉडी ख़त्म हो गई. द डेमन राहूज हेड कॉन्टिन्यूज टू मूव थ्रू द स्काई. अब जो जो वो थे राक्षस राहू, उनका सर जो था वो पूरे स्काई में घूमता रहता था, और वो किसके पीछे भागते थे, सन और मून के गुस्से के अंदर, क्योंकि सन और मून ने बताया था विष्णु भगवान जी को. एवरी नाउ एंड देन ही कैचेस देम एंड स्वेलोज देम कॉज एन इक्लिप्स. और ऐसा इंडियंस में माना जाता है कि हर टाइम जब भी वो राहू जी जो हैं, वो राहू जो क्या बोलते हैं, व्हाट यू कॉल डेमन जो थे राहू, वो हर बार सन और मून को खाने के लिए भागते हैं, मुंह में लेते हैं, बट क्योंकि उनकी बॉडी नहीं है, स्टमक नहीं है, तो डाइजेशन प्रोसेस हो नहीं पाएगा, तो उनके वो नीचे हेड से नेक से वापस बाहर आ जाते हैं बार बार सन मून, तो जो बाहर आ जाते हैं बार बार दैट मीन्स एक्लिप्स है. जिस दिन वो खाते हैं उस दिन एक्लिप्स लग जाता है, जैसे जिस दिन सन को खाया उस दिन सोलर एक्लिप्स, जिस दिन मून को खाया उस दिन लूनर एक्लिप्स, और फिर वो एक्चुअली में बट एज ही हैज़ नो थ्रोट द सन एंड द मून फॉल आउट एवरी टाइम एंड द एक्लिप्स गेट्स ओवर, और इसी वजह से एक्लिप्स बार बार हट जाता है नेक्स्ट डे. अब चाइनीज़ क्या मानते हैं, तो इंडियंस का था, अभी तक हमने किसका पढ़ा, फर्स्ट विकिंग्स की स्टोरी पढ़ी, वियतनाम की पढ़ी, कोरियंस की पढ़ी, अब हमने इंडियंस की पढ़ी, एंड फाइनली चाइनीज़ पे आते हैं. अब चाइनीज़ टू बिलीव दैट एन इनविजिबल ड्रैगन एट अप द सन, वो बोलते हैं कि एक इनविजिबल, जैसे देखो ऊपर इमेज में दिखा भी रखा है, एक इनविजिबल ड्रैगन आया सन को खाने के लिए. सो दे मेड अ ह्यूज कमोशन टू फ्राइटन अवे द ड्रैगन. सो उन लोगों ने क्या सोचा कि हम ड्रैगन को भगा देंगे डरा के. दे हैड ड्रमर्स बीटिंग ड्रम्स एंड आर्चर्स शूटिंग एरो इनटू द स्काई. सो एवरी टाइम दे सिंग कि एक इनविजिबल ड्रैगन आता है इक्लिप्स वाले दिन सन को खाने के लिए, तो उन्होंने बोला कि इस बार हम खाने नहीं देंगे, हम ड्रमर्स और एरो वगैरह बोज वगैरह इकट्ठे कर लेंगे, ताकि जैसे कोई आए ना तो हम पूरा दिन स्काई में वो शूट करते रहेंगे. सो वन चाइनीज एम्परर हैड नो ड्रमर्स रेडी एंड नो आर्कर्स वेटिंग टू शूट एरोज ड्यूरिंग एन इक्लिप्स. बट एक बार एक चाइनीज एम्परर के वहाँ पे प्रजा के अंदर कोई भी ड्रमर कोई भी आर्कर नहीं होता है एन इक्लिप्स, बिकॉज द रॉयल एस्ट्रोनॉमर्स ही एंड हो हैड फेल्ड टू प्रिडिक्ट एन इक्लिप्स. बिकॉज क्यों नहीं होता है, क्योंकि जो दो एस्ट्रोनॉमर्स होते हैं वो बताना ही भूल जाते हैं ही एंड हो कि इक्लिप्स लगने वाला है. द एम्परर वॉज सो एंग्री दैट ही ऑर्डर्ड दैट द टू एस्ट्रोनॉमर्स बी पनिश्ड. तो जो एम्परर थे वो बहुत गुस्सा हो जाते हैं, और जो ही और हो जो उनके वो होते हैं व्हाट यू कॉल देयर एस्ट्रोनॉमर्स, उनको पनिशमेंट दे देते हैं. अब ये चाइना की थी. अब पीपल ऑफ जापान ऑन द अदर हैंड बिलीव दैट पॉइजन ड्रिप्ड फ्रॉम द स्काईज ड्यूरिंग एन एक्लिप्स. जापान में माना जाता है कि जिस टाइम एक्लिप्स लगता है उस टाइम ऊपर से स्काईज में से कोई पॉइजन गिरता है, सो इसलिए वो जो भी अपनी पानी वाली जगह होती है, लाइक फॉर एग्जांपल देयर वेल्स, देयर अपने घर के जो टंकी वगैरह होते हैं, वो सब कुछ बिल्कुल ढक के रख देते हैं, सो दैट जो पॉइजन है वो उनके पानी में ना गिरे. द नेक्स्ट इज द बाटम बटामलिबा पीपल फ्रॉम बेनिन फ्रॉम ऑन टोगो इन द वेस्ट अफ्रीका. अब ये वेस्ट अफ्रीका की बात हो रही हैव अ डिफरेंट एंड इंटरेस्टिंग बिलीफ. अब इनका एक डिफरेंट सा और एक इंटरेस्टिंग सा बिलीफ है एक्लिप्स के बारे में. देयर मिथ्स टेल द स्टोरी ऑफ अ फाइट बिटवीन द सन एंड द मून. उनकी स्टोरी क्या बोलते हैं कि सन और मून के बीच में एक फाइट हुई थी एक्लिप्स के टाइम पर. द पीपल एनकरेज द सन एंड द मून टू स्टॉप फाइटिंग, बट लोगों ने उन्हें मनाया कि लड़ाई मत करो. टू दिस डे दे सी एक्लिप्स एज अ टाइम ऑफ कमिंग टुगेदर एंड रिजॉल्विंग ओल्ड फ्यूड्स. और इस दिन को वो मानते हैं कि जिस दिन ये अपनी लड़ाइयाँ, ओल्ड फ्यूड्स मीन्स अपनी पुरानी लड़ाइयाँ, क्वेरल्स, जो भी अपनी लड़ाइयाँ वड़ाइयाँ जब खत्म करने के लिए सन मून इकट्ठे आते हैं, दैट डे इज द एक्लिप्स. इंटरेस्टिंगली देयर इज अ सिमिलर रियल लाइफ स्टोरी अबाउट एन एक्लिप्स. एक रियल लाइफ स्टोरी भी है 28 May 585 BC की. द आर्मीज ऑफ द लाइडियंस एंड द मीड्स हैड बीन एट वॉर फॉर अ लॉन्ग टाइम व्हेन सडनली द डे टर्न्ड इनटू नाइट. जो आर्मी थी लाइडियंस एंड मेड्स, दो स्टेट्स की आर्मीज थी, वो एक दूसरे से फाइट कर रही थी, बट एकदम से दिन का समय जो था वो रात में बदल गया, अंधेरा हो गया. द टू आर्मीज वर सो स्टंड दैट दे डिक्लेयर पीस एंड फाइट एंड द फाइटिंग स्टॉप्ड एट वंस. वो इतने सारे डर गए कि दिन अंधेरे में बदल गया है, तो उन दोनों आर्मीज ने अपनी फाइटिंग स्टॉप कर दी और पीस डिक्लेयर कर दिया कि आज के बाद यहाँ पर कोई भी इनके बीच में लड़ाई नहीं होगी. So these are all the myths and story and legends about the story, like who ate up the sun. अब समझ आ गए कि किस पे स्टोरी है, एक्लिप्स पे, सोलर एक्लिप्स पे.
So with this, the explanation of that chapter has ended. I am giving you the question answers. So please do the question answers in your fair English notebook and the back exercise of the book, that is true false and short question answers, like fill in the blanks in your book itself. Thank you.